हाय फ्रेंड, आई एम सुदीप। आज की इस वीडियो में दो प्रोडक्ट अनबॉक्सिंग करेंगे। ये जो दो प्रोडक्ट फ्लिपकार्ट से मैंने ऑर्डर किया, तो ये एक्चुअली फ्लिपकार्ट की जो एक लूट बताया था मैंने टेलीग्राम पर, तो उस लूट से मैंने ये दो प्रोडक्ट ऑर्डर किया। तो कैसे किए सारी डिटेल्स तो वीडियो के लास्ट में मैं बताऊंगा। तो उसका पहले अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो और टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन हो जाना। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल लिंक मिल जाएगा। तो सबसे पहले ये जो प्रोडक्ट है इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। तो इसका एमआरपी दिखा देता है। सबसे पहले देखो यहाँ पर ओनली ये जो प्रोडक्ट है इसके लिए मुझे पे करना पड़ा 46 रुपी। तो इसका अंदर क्या है दिखाता हूँ। चलो, तो इसका अंदर क्या है देख सकते हो। इसका अंदर जो हमारे यहाँ पर चम्मच कहता है, तो देखो इसका अंदर कितने पीसेस थे वो भी दिखा दूंगा। ये जो काफी अच्छा लगा ये जो प्रोडक्ट है। ओनली मुझे मिल चुका है, ये जो प्रोडक्ट मिला है ओनली 46 रुपी में। ओनली 46 रुपी में ये प्रोडक्ट मिल चुका है। तो देख सकते हो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, तो 10 पीसेस मिल चुका है ओनली 46 रुपी में। काफी अच्छा प्रोडक्ट है, मुझे काफी अच्छा लगा तो ऑर्डर कर लिया ये जो प्रोडक्ट है। तो इसे कर देता हूँ साइड में। आप देखते हो दूसरा जो प्रोडक्ट क्या है। तो देखो ये रहा दूसरा प्रोडक्ट। इसका जो एमआरपी दिखाता हूँ कितना है। इसका एमआरपी है 153 रुपी। एक्चुअली ये जो प्रोडक्ट है एक मेरा दोस्त का प्रोडक्ट है, तो उसने ऑर्डर किया था, मुझे लिंक भेजा था तो मैंने ऑर्डर किया। तो ये एक्चुअली ये जो प्रोडक्ट ये भी मैंने लूट का टाइम पर ऑर्डर किया था। तो काफी कम पर मैंने ये प्रोडक्ट काफी कम प्राइस में मिला, तो इसलिए मेरा दोस्त ने मुझसे ऑर्डर करवाया था। चलो बिल की तो और जरूरत नहीं होगा, इसे कर देता हूँ। तो देख सकते हो ये जो प्रोडक्ट ये एक्चुअली फेस वॉश है। क्या है एक्चुअली मुझे नहीं पता है, तो उस दोस्त को पता होगा। तो मुझे आप लोगों को पता है तो कमेंट में जरूर बताना। तो मुझे तो नहीं पता, लेकिन फेस यहाँ पर लिखा हुआ है तो इतना सा पता चल रहा है। तो इसका एमआरपी देख सकते हो 275 रुपी। तो ये काफी कम प्राइस में मिल चुका है। तो ये जो प्रोडक्ट है ये मैंने ऑर्डर किया था 153 रुपी में। ओनली 153 में मिल गया। तो और इसका एमआरपी काफी ज्यादा है, तो काफी अच्छा प्रोडक्ट है। और यहाँ पर देख सकते हो इसका भी डेट भी लिखा हुआ है 2021, तो कब खत्म होगा वो देखना होगा। तो ये जो प्रोडक्ट है दोनों लूट का टाइम पर ऑर्डर किया था। एक्चुअली ये लूट अभी भी अवेलेबल है, तो मैं ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूँ। उस वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो। और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं हुआ तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन हो जाना, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वीडियो तो आज के लिए इतना ही है, मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो पर।